हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो है कीबोर्ड के ऊपर। आज मैं आपको ये तो नहीं बताऊंगा कीबोर्ड होता है क्या है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप कीबोर्ड का यूज करके ही मेरी इस वीडियो तक पहुंच पाए हो। बट आज हम बात करेंगे कीबोर्ड के जो इंटरफेस टाइप होते हैं, यानी कि PS2 ऐसे हो गया, USB हो गया, देन वायरलेस हो गया, जो उसके इंटरफेस होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। देन उसकी एप्लीकेशन टाइप के बारे में बात करेंगे, कितने टाइप्स के कीबोर्ड आते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करते हैं इंटरफेस से। फर्स्ट वन फ्रेंड होता है इसमें PS2, जो कि काफी एज हो चुका है, बट अब भी कहीं ना कहीं ये PS2 कीबोर्ड माउस आते हैं, जिसको हम बोलते थे पर्सनल सिस्टम 2। ठीक है, अब भी कुछ कुछ डिवाइस है जिनमें ये PS2 माउस लगते हैं। बट आजकल बात करें, जो आजकल मदरबोर्ड आ रहे हैं लेटेस्ट जनरेशन के, तो उनमें तो ये बिल्कुल ही ओल्ड एज हो चुका है। बट जो नॉर्मल छोटे मदरबोर्ड आते हैं उनमें कहीं ना कहीं आपको, मतलब उनमें भी कॉमनली नहीं आता, कहीं ना कहीं आपको मिल जाता है। या फिर कुछ ऐसे डिवाइस होते हैं, जैसे ये मेरे पास एक आप देख रहे हो, ये एन कंप्यूटिंग का X550 कार्ड का डिवाइस है। इसमें आपको मोस्टली इसमें जो कीबोर्ड माउस लगता है वो PS2 ही लगेगा। तो कहीं ना कहीं इन जो कंपोनेंट होते हैं इनके कारण कहीं ना कहीं PS2 कीबोर्ड और माउस अभी भी मार्केट में आपको मिल जाते हैं, बट वो भी लिमिटेड ही आपको मिलेंगे, ज्यादा ब्रांड में नहीं मिलेंगे, बड़े वाले नॉर्मल। जैसे बात करूं, मैं अगर यूज करता हूं तो मैं मोस्टली प्रो डॉट के कीबोर्ड माउस यूज करता हूं जो PS2 है, क्योंकि मेरा इन सब चीजों से लिंक रहता है। देन उसके बाद में बात करते हैं USB इंटरफेस, जो कि बहुत ही कॉमन है आजकल। आपके सिस्टम में जो भी कीबोर्ड लगा होगा मोस्टली या तो USB लगा होगा या फिर वायरलेस लगा होगा। ठीक है, तो ये इसका मतलब होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। ठीक है जी, आजकल ये वाले कीबोर्ड चल रहे हैं। ठीक है, देन उसके बाद में बात करते हैं वायरलेस कीबोर्ड। ये फ्रेंड्स रेडियो फ्रिक्वेंसी की हेल्प से आपके सिस्टम में डाटा ट्रांसफर करते हैं। ठीक है, इनमें मतलब वायरलेस, जैसे इसका जो इंटरफेस का नाम है वही इंडिकेट कर रहा है कि वायरलेस। इसमें आपकी कोई भी वायर नहीं होती। ठीक है, रेडियो फ्रिक्वेंसी की हेल्प से इससे डाटा ट्रांसफर होता है। आपका जो भी डिवाइस होता है, जैसे आप कोई सिस्टम ले लीजिए, लैपटॉप ले लीजिए, उसमें एक डोंगल टाइप होती है जिसको हम उसकी ब्लूटूथ बोलते हैं। ठीक है, वो इस सिस्टम में लग जाती है। देन उसके बाद में आपका जो कीबोर्ड माउस है वो वायरलेसली वर्क करता है। ठीक है, देन फ्रेंड अब बात कर लेते हैं इसकी टाइप्स की। एप्लीकेशन टाइप कितने टाइप की होती है, हमारे जो कीबोर्ड है कितने टाइप्स के आते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड हम स्टार्ट करते हैं बेसिक कीबोर्ड से, जो कि नॉर्मली कंज्यूमर लेवल पे बहुत ही ज्यादा यूज होता है। ठीक है, उसको हम 104 कीज वाला कीबोर्ड भी बोल देते हैं, जहाँ उसमें 10 कीलेस कीबोर्ड भी आते हैं नॉर्मली जो होते हैं, जिसमें आपको न्यूमेरिक पैड नहीं मिलेगा। जो 10 कीलेस कीबोर्ड होता है ना, उसमें आपको न्यूमेरिक पैड नहीं मिलता। तो ऐसे ये नॉर्मल बेसिक कीबोर्ड होते हैं जो आपके 250-300 रुपए से स्टार्ट हो जाते हैं। ठीक है, जो नॉर्मली ज्यादातर कंप्यूटर जो नॉर्मल कंज्यूमर होता है वो यूज करता है। ठीक है, देन फ्रेंड उसके बाद में आ जाते हैं मल्टीमीडिया कीबोर्ड, जैसे कि इसके नाम से इंडिकेट हो जाता है। इसमें आपको 104 कीज तो मिलेगी, उसके अलावा आपको मल्टीमीडिया से रिलेटेड जो कीज होती हैं, जैसे प्ले पॉज की, फॉरवर्ड रिवाइंड की, ये वाली की जो मल्टीमीडिया से रिलेटेड होती है वो अलग से आपको मिल जाती है, ताकि जो आपको अपने माउस की हेल्प से ना दोबारा उसको प्ले पॉज अगर आप करना चाहते हो तो उससे ना कर पाओ, डायरेक्टली आप अपने कीबोर्ड से अपने मल्टीमीडिया को कंट्रोल कर सकते हो। ठीक है, तो ऐसे ये कीबोर्ड भी आते हैं मल्टीमीडिया वाले नॉर्मली, बट जो ज्यादातर यूज होता है वो बेसिक कीबोर्ड ही होता है। देन फ्रेंड उसके बाद में आ जाते हैं हमारे गेमिंग कीबोर्ड। ठीक है, ये काफी कह लीजिए कॉस्ट वाइज भी एक्सपेंसिव होते हैं। देन उसके बाद में परफॉर्मेंस वाइज भी काफी हैवी होते हैं। ठीक है, इनमें आपको RGB लाइट्स भी देखने को मिल जाती है। मोस्टली जो कीबोर्ड है ये गेमर से यूज करते हैं। ठीक है, जैसे इसका नाम ही इंडिकेट कर रहा है। देन फ्रेंड इसमें आपको काफी सारी एक्स्ट्रा कीज भी मिल जाती है, जिनको हम गेमिंग की बोल देते हैं। ठीक है, जैसे आपके जो नॉर्मल कीबोर्ड होता है उसमें F1 से लेके F12 तक आपको फंक्शन कीज मिलती है। देन इसमें भी कुछ पर्टिकुलर स्पेसिफिक की मिलती है, जिसको आप प्रोग्रामिंग कर सकते हो अलग से, उसको उनको कोई मतलब पर्टिकुलर कोई टास्क है वो इसको असाइन कर सकते हो। ठीक है, वो अपने हिसाब से आप असाइन कर सकते हो। ठीक है, वो जो की होती है वो फर्स्टली तो ब्लैंक ही होती है, बट आप अपनी यूजर्स के हिसाब से उसको कोई पर्टिकुलर टास्क दे सकते हो। ठीक है, तो ये मोस्टली गेमिंग कीबोर्ड होते हैं, जो कि काफी एक्सपेंसिव भी होते हैं। देन उससे नेक्स्ट आ जाते हैं फ्रेंड्स हमारे स्पेशल कीबोर्ड, जो कि स्पेशल टास्क के लिए यूज किए जाते हैं। जैसे हमारे स्टॉक एक्सचेंज में जो यूज होते हैं कीबोर्ड, वो नॉर्मल कीबोर्ड नहीं होते, उनमें काफी सारी कीज और भी होती हैं। ठीक है, तो उनको पर्टिकुलर कोई ना कोई जो प्रोग्राम है वो उनको साइन किया होता है। तो नॉर्मली 104 कीज जो होती हैं वो तो होती है। ठीक है, देन उसके अलावा भी काफी ज्यादा कीज होती हैं। देन उसका जो साइज होता है कीबोर्ड्स का वो भी काफी बड़ा होता है, जो स्टॉक एक्सचेंज में यूज होते हैं, जहाँ हमारे जो
स्पेस सेंटर वगैरह उनमें जो कीबोर्ड यूज होते हैं वो नॉर्मल कीबोर्ड नहीं होते, ठीक है। उनको पर्टिकुलर स्पेशली कोई टास्क देने के लिए अलग से काफी सारी कीज होती है उनमें। आप शायद ऊपर पिक्चर भी देख रहे होंगे, ऐसे वो लोग कीबोर्ड होते हैं, इनको हम स्पेशल कीबोर्ड के नाम से बुला लेते हैं। फ्रेंड उसके बाद में आ जाते हैं हमारे फ्लेक्सिबल कीबोर्ड। जैसे इसका नाम ही इंडिकेट कर रहा है, वो उनको आप कहीं भी राउंड करके उसको कहीं भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। वो फ्लेक्सिबल होते हैं। क्यों फ्लेक्सिबल होते हैं? क्योंकि वो सिलिकॉन से बने होते हैं, बट इनको यूज करने के लिए आपको जो नीचे सरफेस चाहिए ये बिल्कुल हार्ड चाहिए, ठीक है। नॉर्मल अगर आप जैसे नॉर्मल कोई भी कीबोर्ड होता है उसको आप अपनी लेग्स के ऊपर रखकर भी चला लेते हो, बट ये जो फ्लेक्सिबल कीबोर्ड होते हैं इनको हार्ड सरफेस की नीचे जरूरत होती है, तभी ये वर्क करेंगे, नहीं तो ये आपका बैलेंस नहीं हो पाएगा इस पे, ठीक है। तो ये फ्लेक्सिबल कीबोर्ड होते हैं, ये बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, बट ये भी एक टाइप्स आती है इनमें, ठीक है। जैसे आप ऊपर पिक्चर में स्क्रीन में देख रहे होंगे, इस कीबोर्ड को हम रोल भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टाइप जो आ जाती है वो होते हैं हमारे लेजर कीबोर्ड। ये फ्रेंड वैसे तो नॉर्मली आपको बहुत ही कम देखने को मिलेंगे, बट इसमें क्या होता है, लेजर की हेल्प से आपकी कोई भी जैसे सर्फेस हो गया, आपका जो वर्किंग टेबल हो गया, उस पे आपको लेजर की हेल्प से ऐसे कीबोर्ड बना दिया जाता है, ठीक है। जो आपको मतलब बनता तो वो वर्चुअली है, फिजिकली नहीं होता, वर्चुअली बनता है लेजर की हेल्प से, बट उसको भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह के भी कीबोर्ड आते हैं, बट साइज में तो बिल्कुल छोटा सा होता है, बट इसकी लेजर की वजह से ये पूरा एक्सपैंड हो जाता है। जो आपका नॉर्मल कीबोर्ड का साइज होता है वैसे आपको साइज बन जाता है वो लेजर की हेल्प से। तो ये भी एक कीबोर्ड होते हैं, ये वैसे नॉर्मली तो बहुत ही कम यूज होते हैं, बट ये भी एक टाइप्स आती है लेजर की भी। नेक्स्ट जो टाइप आ जाती है वो है मिनी कीबोर्ड। जैसे कि हमारा जैसे आपने गेमिंग का रिमोट देखा होगा, उतने के साइज के ये आते हैं, आपको स्क्रीन पे भी दिख रहे होंगे, ठीक है। ये बिल्कुल छोटे होते हैं, इनमें कीज तो सारी होती है, ठीक है, बट ये साइज में काफी सारे छोटे होते हैं। इनको मोस्टली जो स्ट्रीमिंग के लिए यूज करते हैं, जैसे हमने कोई टीवी पे गेम खेलनी है या व्हाटएवर कुछ भी करना है, ठीक है, यूट्यूब वगैरह प्ले करनी है, तो उसके लिए छोटे साइज में होते हैं, इनको हम मोस्टली यूज करते हैं, ठीक है, स्ट्रीमिंग के लिए। इसमें आपको फ्रेंड्स बैकलाइट की ऑप्शन भी मिल जाती है कई कई कीबोर्ड में, कई में आपको टच पैड भी मिल जाता है, जैसे आपके लैपटॉप वगैरह में होता है ना, उसी तरीके से इन कीबोर्ड में भी आता है, ठीक है। ये बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज में होते हैं, ठीक है। फ्रेंड इसके बाद में आ जाते हैं आरजीबी और बैकलाइट कीबोर्ड। इनमें फ्रेंड्स क्या होता है, नॉर्मली जैसे कीबोर्ड में आपके लाइट वगैरह नहीं होती, बट इनमें एक बैकलाइट की आपको ऑप्शन मिलती है। जैसे आप कोई भी की प्रेस करोगे उसमें लाइट इंडिकेट होगी, चाहे वो आरजीबी भी हो सकती है, या आप नॉर्मल कोई भी एक सिंगल कलर की लाइट भी देख सकते हो, जिसको हम बैकलाइट बोल देते हैं, ठीक है। वो जो मोस्टली जो पीपल नाइट में काम करना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट होता है, ठीक है। जो नाइट में ज्यादातर लेट नाइट काम वर्क करते हैं अपना, तो उनके लिए बैकलाइट वाले कीबोर्ड मतलब बहुत अच्छे रहते हैं उनके लिए। देन उसके बाद में फ्रेंड्स आ जाते हैं हमारे कॉम्पैक्ट कीबोर्ड, जो कि हमारे मोस्टली जो लैपटॉप होते हैं उसमें जो कीबोर्ड होते हैं वो कॉम्पैक्ट कीबोर्ड होते हैं, यानी कि उसमें कीज सारी होती है, बट उनमें जो स्पेस होती है उनको कम करके उनको कॉम्पैक्ट कर दिया जाता है। देन ऐसे आपको एक्सटर्नल भी मिल जाएंगे। ये तो कीबोर्ड यानी कि आपका जो लैपटॉप होता है उसके बीच में होते हैं, बट आपको इसी साइज में आपको एक्सटर्नल भी कीबोर्ड मिल जाएंगे यूएसबी इंटरफेस वाले, ठीक है। वो साइज में काफी छोटे होते हैं, उनको हम कॉम्पैक्ट कीबोर्ड बोल देते हैं। जिनको मतलब आदत हो जाती है लैपटॉप के कीबोर्ड से ही काम करने की, तो इनको कहीं ना कहीं बड़े कीबोर्ड में प्रॉब्लम आ जाती है। इनकेस अगर आप उनका जो कीबोर्ड है वो खराब हो जाता है, तो कॉम्पैक्ट कीबोर्ड वो वाला यूज कर सकते हैं, जो कि ऑलमोस्ट जो साइज होता है वही होता है, जो हमारे जो लैपटॉप वाला होता है ना साइज, उसी साइज के कीबोर्ड जो आपको एक्सटर्नल भी मिल जाएंगे। फ्रेंड उसके बाद में बात कर लेते हैं हमारे वर्चुअल कीबोर्ड, जो कि मोस्टली आपके जो मान लीजिए आपका जो फोन है उसमें जो कीबोर्ड वर्क कर रहा है वो एक वर्चुअल कीबोर्ड है, ठीक है, कोई फिजिकल नहीं है, वो एक वर्चुअली कीबोर्ड है। देन उसी तरीके से आप अपने सिस्टम में जो कई बार आपका कीबोर्ड खराब हो जाता है, तो आप माउस की हेल्प से आपके सिस्टम में भी एक वर्चुअल कीबोर्ड होता है, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो उसमें आपको एक वर्चुअल कीबोर्ड मिलेगा, ठीक है। वो मोस्टली लोगों को वैसे पता नहीं होता, बट आपके जो सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, कोई भी, चाहे 7 ले लीजिए, 8 ले लीजिए, 10 ले लीजिए, 11 ले लीजिए, इन सभी में एक वर्चुअल कीबोर्ड होता है, उसका भी आप यूज कर सकते हो। इनकेस आपका जो फिजिकल कीबोर्ड है वो खराब हो चुका है, तो आप उस वर्चुअल कीबोर्ड को भी यूज कर सकते हो। चाहे इनकेस आपका जो कीबोर्ड है उसमें कोई पर्टिकुलर की नहीं आपकी चल रही है, ठीक है, देन क्या होगा, आपका जो कीबोर्ड है पूरा वेस्ट हो जाएगा। बट आप ऐसे नहीं कर सकते, आप उसमें जो वर्चुअल कीबोर्ड होता है उस पर्टिकुलर की का आप उससे यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे आप मतलब काफी मनी भी सेव कर सकते हैं। फ्रेंड उसके बाद में आ जाते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड, ठीक है। ये कह लीजिए काफी हैवी होते हैं, एक्सपेंसिव होते हैं, बट इसमें जो स्ट्रक्चर होता है इसका वो मैकेनिकल बेस्ड होता है, ठीक है। यानी कि जब भी आप कोई भी की प्रेस करोगे तो उसमें आपको आवाज सुनाई देगी, उसमें एक प्रॉपरली मैकेनिज्म वर्क करता है, उसमें एक स्प्रिंग होता है, देन और भी छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं।
इन फ्यूचर फ्रेंड मैं इस पे भी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, मैकेनिकल कीबोर्ड और एक मेम्ब्रेन वाले। जो नॉर्मली कीबोर्ड आप यूज करते हो वो मेम्ब्रेन वाले होते हैं, बट एक मैकेनिकल कीबोर्ड भी आते हैं, ठीक है। वो वैसे तो वो नॉर्मली यूज नहीं होते, बट जो मोस्टली जो टाइपिंग से रिलेटेड काम करते हैं, ठीक है, जिन्होंने टाइपिंग बहुत ज्यादा करनी होती है, जहाँ जो टाइपिस्ट होते हैं वो प्रेफरेंस देते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड को, ठीक है। तो इन फ्यूचर इस पे भी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। बट ये भी एक टाइप्स आती है, जो टाइपिंग करते हैं उनको इसके बारे में काफी ज्यादा नॉलेज होगी, क्योंकि आप अगर कोई भी की प्रेस करते हो तो आपको उसकी फीडबैक आती है, ठीक है, यानी कि आपको आवाज भी आएगी टाइप करने की, देन आपको फीडबैक भी आएगी, आपकी फिंगर्स को पता लगेगा कि आपने कोई की प्रेस की है। बट अगर हम नॉर्मल कीबोर्ड की बात करें तो उसमें कई बार हमसे डबल की भी प्रेस हो जाती है, देन उसमें आवाज भी बिल्कुल माइनर सी आती भी नहीं है, नॉर्मल कंज्यूमर को वो सुनाई भी नहीं देगी, आती जरूर है बट वो बहुत ही कम होती है। बट मैकेनिकल कीबोर्ड की बात करूं तो जब आप कोई भी की प्रेस करोगे तो आपको टिक की आवाज जरूर आएगी। फ्रेंड्स, अगर आपकी इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, कोई आपको कीबोर्ड के बारे में नहीं समझ आया, या आपका कोई क्वेश्चन है अदर, ठीक है, तो आप सिंपली मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। देन फ्रेंड, अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए, देन फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए जिनको इसकी जरूरत है। तो फ्रेंड्स, इतनी बातें करते हुए हैव ए गुड डे, गुड बाय, थैंक्स।